वहीं था दादी, ट्रैक्टर लेना रही। वो चला हूँ कोई कहा दी तो नौकर रख लेन का 6,000 में का कौन है नौकर है तो 6,000 में नौकर रखना भाई। कोई भी चला ही माँ कसम ओकर लिए का करे लगते है, फार्म बने पौआ और रात भर चला ही, डेली चला ही। एक आदमी होना का कैसे नहीं होती। हाँ हाँ नाश्ता बनावे पहली ओकर बाद फुटे नाश्ता लावे लगे रहलक दगा हम सेवा पानी करे लगते भैया। आओ बीपी वाले भैया गाड़ी ही जगह लखनी अब वही मऊ डालत अब उम डालना एक नुकसान खुद के किसाने के। कितना घंटा हो गए करीबन? आज में 12 घंटा होगी, कोई 12 घंटा हो जी आज जैसे चलता आज में और काली के अलग ऐसे का मतलब 30,000 तो चीत हो गए लगा कैसे 30,000 लग जी अब 30 घंटा मान लो जाए चला तो 30,000। अरे दे मतलब उठवा ये दे उठवा दे मुन्ना दादी ये दे लुचवा दे ये फालतू पड़े रही और वो दे वो जो उचात ना वही लुचान दे ओकर बाद वही में लगवा दे ये फालतू है। यही लुचान दे यही ला वही लुचान दे। के बजे लगे हुए माँ ये माँ नहीं लगवाना रही यार ऐसे का कैसे मतलब